अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुदस्सिर मार्केटिंग वाला। आज फिर जो है मैं आपके साथ गोट फार्मिंग का टॉपिक ही डिस्कस करूंगा, क्योंकि पिछली वीडियो के बाद मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस रिसीव हुए थे कि सर हम कौन सी बकरियों से गोट फार्मिंग स्टार्ट कर सकते हैं, और हमें अगर बकरियां परचेज़ करनी है तो हम बकरियां कहां से परचेज़ करें। सबसे पहले तो अगर आपने गोट फार्मिंग करने का इरादा कर ही लिया है तो मैं आपको बताऊँगा कि आप जो है मंडियों से कभी भी बकरी परचेज़ ना करें। ठीक है, मंडियों से क्यों ना परचेज़ करें। अब किसी का भी जानवर बीमार होता है, मैं खुद एक गांव में ही रहता हूँ, रिसेंटली शिफ्ट हुआ हूँ, तो किसी का भी जानवर मैंने ये देखा है, यहाँ पे किसी का भी जानवर बीमार होता है वो उठा के जाके मंडी में ही सेल करते हैं। सही है, मंडी में। और एक ऐसा इंजेक्शन आता है जो आप अपनी बकरी को लगा दें, वो जितनी भी मर रही हो वो कुछ देर के लिए बिल्कुल एक्टिव हो जाएगी, आपको लगेगा बहुत ही एक्टिव बकरी है। सही है, और मुझे ये ले लेनी चाहिए। मंडियों से आप कभी भी ना लें। आपको अगर बकरी परचेज़ करनी है, आप किसी भी फार्म पे चले जाएं, आप किसी फार्म से जाके आप परचेज़ कर लें। हर शहर में नज़दीक कहीं ना कहीं बकरी फार्म लाजमी होता है, वहाँ से जाके आप ले लें। और बकरी आपने लेनी किस एज की है? आपने बकरी हमेशा लेनी है जो पट्ठ होती है ना, मतलब कि अभी तक उसने कोई भी बच्चा नहीं दिया होता, कुछ अर्से बाद जो है वो कोई ऐसी लेनी है जो कुछ अर्से बाद जो है वो ब्रीडिंग स्टार्ट कर दे। सही है, मतलब 2-4 महीने बाद वो जो है सही है उसकी एज हो जाए ब्रीडिंग की, तो फिर आप वो वाली बकरी आपने लेनी है। सही है, और नस्ल बात आती है कि आपने नस्ल कौन सी लेनी है। नस्ल अब देखें, आजकल दुनिया जो है, दुनिया के हमारे जो पाकिस्तान के हमारे जो पंजाब के लोग हैं वो बहुत ज़्यादा मर रहे हैं राजनपुरी पे। राजनपुरी नो डाउट बहुत खूबसूरत बकरी है और बहुत ही उसका काट वगैरह बहुत अच्छा खासा है। इसके अलावा जो बच्चे होते हैं वो भी उसके अच्छे खासे बड़े होते हैं। राजनपुरी पंजाब साइड की अगर बात की जाए, ये लाहौर से आगे आगे गुजरात हो गया, गुजरांवाला हो गया, रावलपिंडी हो गया, इस तरफ। तो इस तरफ अगर आपका गोट फार्मिंग करने का इरादा है तो प्लीज़ इस नस्ल को ना तरजीह दीजिएगा। ये एक्चुअली नस्ल है राजनपुर की। राजनपुर पूरा खुश्क इलाका है और हमारे यहाँ पे हवा में बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी होती है। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे ये बकरियाँ बहुत कम पलती हैं। इसके अलावा इनमें बीमार वगैरह होने का बहुत मसला होता है। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आप इस एरिया में हैं तो आप इस एरिया में इस नस्ल को बिल्कुल भी ना रखें। आप लोकल ब्रीड ले लें, जिस तरह जो है मक्खी चीनी है, वो भी अच्छी खासी हाइट वगैरह उसकी होती है। ठीक है, बोन स्ट्रक्चर बहुत अच्छा आता है उसका। मक्खी चीनी होगी, इसके अलावा बीतल की बहुत सारी नस्लें आती हैं, बीतल रख लें, मक्खी चीनी रख लें। इस तरह की जो भी आपकी लोकल ब्रीड पे आप फोकस करें। एक आपने रखनी है लोकल ब्रीड, दूसरा आपने लेनी जो है वो क्या नाम है, लोकल मंडी से नहीं लेनी है, आपने लेनी है फार्म से। ठीक है, फार्म से लेने का फ़ायदा ये होता है, एक तो जो भी जानवर होगा वो वैक्सीनेटेड होगा, वैक्सीन हुई होगी। इसके अलावा जो है उनका पूरा एक प्रोसेस होता है, उसके बाद जो है एक पूरा प्रोसेस होता है जिसको फॉलो करके उन्होंने बकरियां रखी हुई होती हैं। ठीक है, बाकी अगर आप कहीं से भी लेंगे मंडी से तो आपको, मुझे नहीं उम्मीद कि आपको कोई हेल्दी जानवर मिलेगा, तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप मंडी से ही लें। ठीक है जी, ये थी आज की वीडियो। मैं हूं मुदस्सिर मार्केटिंग वाला। थैंक्स फॉर वॉचिंग।